रुड़की से आ रही है बड़ी खबर। रुड़की में तेज रफ्तार ट्रक की चपेट में आकर राजस्थान के कांवड़िए की हुई मौत। सीसीटीवी कैमरे में कैद हुई घटना। कैंटर व डीसीएम की हुई जोरदार भिड़ंत। डीसीएम के नीचे दबने से एक कांवड़िए की हुई दर्दनाक मौत, एक घायल। हरिद्वार से गंगा जल लेकर आ रहा था कांवड़िया। राजस्थान के रेवाड़ी का रहने वाला बताया जा रहा है कांवड़िया। हादसे के बाद कैंटर व डीसीएम चालक हुए मौके से फरार। मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा सरकारी अस्पताल। पूरी घटना हुई सीसीटीवी कैमरे में कैद। मंगलोर कोतवाली क्षेत्र के हाईवे पर उजाला फैक्ट्री हाईवे के पास हुआ है हादसा। संवाददाता सुनील राज की ग्राउंड रिपोर्ट।